क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? अब कुछ लीजेंड्स कहेंगे कि हमें कोई याद करता है, इसीलिए तुम मुंह बंद करके सुनना मेरी ये बात, क्योंकि तुम्हें बिना मतलब के कोई याद नहीं करता। तो देखो, हमारे शरीर के अंदर लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम का मसल होता है, जिसके ऊपर नीचे होने पर हम खुलकर सांस लेते हैं। लेकिन तुमने देखा होगा कि जब हम जल्दी या ज्यादा खाना खाते हैं तब हमें हिचकी आने लगती है। पर क्यों, वो जानने से पहले अगर आप कोई शैतान की तरह खाने वाले भुक्कड़ नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो आराम से खाने वाला इंसान है, कोई शैतान की तरह भुक्कड़ नहीं। वेल, ज्यादा खाना खाने से पेट फूल जाता है, जिसकी वजह से डायफ्राम को जगह न मिलने पर वो सही से बैलेंस नहीं कर पाता, इसीलिए हमें लगातार हिचकी आने लगती है। एनीवेज, क्या आपको कभी हिचकी आई है? यस या नो नीचे कमेंट करके बताओ।